हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने यूएसबी पोर्ट बनाया है फ्रेंड्स। तो चलिए इसका डेमो जो है देखते हैं कैसे बनता है ये। तो आप अपने घर पे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स पहले हम यूएसबी बना लेंगे ड्राइंग की मदद से। फ्रेंड्स ये हमारा यूएसबी हो गया 4 यूएसबी। फ्रेंड्स हर एक यूएसबी में 4 वायर है, 4 वायर। ये इधर हम जो है फर्स्ट में माइनस ई प्लस हो गया हमारा। हर एक ओएस में आपको 4 मिल जाएंगे। फ्रेंड्स ये हो गया 4 एलडी। इसका हम जो है आपको तो कनेक्शन कैसे करेंगे वो आपको दिखा देते हैं। फ्रेंड्स मैंने एक यहाँ पे पहले से करके रखा हुआ हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए हम आपको इसी में हम आपको समझाते हैं। फ्रेंड्स अब देख सकते हैं प्लस प्लस प्लस, माइनस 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 माइनस। फ्रेंड्स मेरे पास कलरफुल वायर नहीं है, मैंने 2 ही वायर से काम चला लिया हूँ फ्रेंड्स। इस प्रकार से आपको कनेक्शन कर लेना है। ये हो गया इसका माइनस, ये माइनस वायर है फ्रेंड्स। ये इसका ई प्लस हो गया, प्लस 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 कनेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। ये जो माइनस का है इस माइनस में इससे कनेक्ट हो जाएगा हर एक माइनस। हेलो फ्रेंड्स, यहाँ से हम ऑडियो बंद कर देते हैं, आपको इसमें समझ लेना है। फ्रेंड्स आपको यूएसबी एम्पलीफायर के में मिल जाएगा आसानी से। तो फ्रेंड्स चलिए चेक करते हैं यूएसबी पोर्ट काम कर रहा है कि नहीं।